कंटिन्यू लगा रही हूँ, दवा भी इसमें दूध रोटी में दे रही हूँ। और जो है डॉक्टर भी देखा है, आकर के देख करके गया है। वीडियो नहीं बना पाई क्योंकि डॉक्टर जो है वीडियो नहीं बनाने बोल रहे थे कि अच्छा नहीं लग रहा, तो मैंने नहीं बनाया भाई। जो है चल रहा है, अभी आपने देखा है थोड़ा बहुत वीडियो में, अभी पीछे देखा होगा। ठीक है, अभी कोई दिक्कत नहीं है। वो खाया नहीं क्योंकि जो है अंडा उसको दिया था ना, अभी थोड़ा सा शाम को अंडा दिया था, तो जो है नहीं खा रहा है। कोई बात नहीं, अंडा मैंने दे दिया है, खा लिया है, नहीं उसका मन है तो कोई दिक्कत नहीं है। अभी 1 आध घंटे के बाद मैं उसको दूध रोटी फिर दे दूँगी। आराम कर रहा है, दवा लग इसकी जहाँ जहाँ चोट है वहाँ वहाँ दवा लग चुका है।